कभी भी उस लड़की के साथ रिलेशनशिप में मत रहना जिसे बहुत सारे लड़कों से बात करने की आदत लग चुकी हो। मैं सच कह रहा हूँ, ऐसा इंसान कभी सिर्फ तुम्हारा नहीं हो सकता। जब तुम्हारा उससे झगड़ा होगा, वो किसी और के पास जाकर सुकून ढूंढेगी। उसे यह महसूस ही नहीं होगा कि उसे तुम्हें मनाना चाहिए या तुम्हारे पास लौटना चाहिए। वो तुमसे दूर रहकर भी खुश रहेगी और तुम अकेले में बैठे बैठे सोचते रहोगे कि गलती किसकी थी। ऐसे रिश्ते में सच्चा प्यार नहीं होता, बस टाइम पास होता है। एक सच्चा रिश्ता वो होता है जहाँ झगड़े के बाद भी दिल से माफी मांगी जाती है, एक दूसरे को समझा जाता है। इसलिए भाई, ऐसे इंसान से दूर रहो जो हर किसी से कनेक्शन बनाकर रखता है। अगर आप भी ऐसी बातों से रिलेट करते हैं तो पेज को